Point number second. AK Limited produce and sales a single product. Sales budget for calendar year 2012 by quarter is as under. Quarter 1, 2, 3, 4. Number of units to be sold. 18,000, 22,000, 25,000, 27,000. Then, the year is expected to open with an inventory of 6,000 units of finished product and close with inventory of 8,000 units. Production is customarily scheduled to provide 70% of the current quarter sales demand plus 30% of the following quarter demand. The budgeted selling price per unit is rupees 40. The standard cost details for one unit of product are as follows. Variable cost 34.50 per unit. Fixed overhead 2 hours 30 minutes at rupees 2 per hour based on a budgeted production volume of 110,000 direct labor hours for the year. Fixed overheads are eventually distributed throughout the year. You are required to prepare quarterly production budget for the year. In which quarter of the year company expected to achieve break-even point? Okay. Prepare quarterly production budget and in which quarter of the year company expected to achieve break-even point? Yes, we'll go for this. May 2012, 5 marks problem. So, बिल्कुल अभी जैसे हमने किया था बिल्कुल उसी तरह से है. Find out very first quantity to be produced. कितनी quantity हमको manufacture करनी पड़ेगी. Yes, do the total of all the quarter sales plus closing minus opening. 90. Confirm. Check करके देखिए जरा. 18,000 plus 22,000 plus 25,000 plus 27,000. ये total कितने हैं? 92,000. बराबर है? Sales quantity 92,000 plus closing 8,000. 98 minus opening 6. So 92 plus 8, 1 lakh minus 6. 94,000. You write down the working note. Quantity to be produced. Quantity to be produced. Now please improve your speed. Sales quantity 18,000 plus 22,000 plus 25,000 plus 27,000. 92,000. Add closing stock. Add closing stock 8,000. So 92,000 plus 8,000 is 1 lakh. Less opening stock 6,000. Therefore, production quantity 94,000. Is it? And then prepare production budget. Do it fast. Particulars quarter 1, 2, 3, 4. Quarter 1, 2, 3, 4. सबसे पहले क्या आएगा पर्टिकुलर्स में आपका सेल्स क्वांटिटी स्पीड बढ़ाओ सेल्स क्वांटिटी एज इट इज 18,000 22,000 25,000 एंड 27,000 देन अंडर दैट प्रोडक्शन प्रोडक्शन अब प्रोडक्शन कितना है देखो इस बार इट इज गिवन दैट प्रोडक्शन इज कस्टमरली शेड्यूल्ड टू प्रोवाइड 70% ऑफ द करंट क्वार्टर सेल्स डिमांड प्लस 30% ऑफ द फॉलोइंग क्वार्टर डिमांड तो इस क्वार्टर में जितना सेल होगा उसका 70% और अगले क्वार्टर में जितना सेल होगा उसका 30%
सो लिखिए प्रोडक्शन अंडर दैट ए 70% ऑफ करंट क्वार्टर सेल्स 70% ऑफ करंट क्वार्टर सेल्स एंड बी 30% ऑफ नेक्स्ट क्वार्टर सेल्स 30% ऑफ नेक्स्ट क्वार्टर सेल। तो देखिए पहले भी इसमें 18,000 का 70% 12,600 एंड 22,000 का 30% 6,600 12,600 एंड 6,600 वो टोटल हो गई आपकी 19,200 बराबर ना। देन सेकेंड क्वार्टर में 22,000 का 70% 15,400 ना 15,400 एंड 25,000 थर्ड क्वार्टर का 30% 7,500 सो 15,400 प्लस 7,500 22,900 इज इट। देन थर्ड क्वार्टर में थर्ड क्वार्टर का जो सेल्स है 25,000 उसका 70% 17,500 और अगला क्वार्टर 27,000 का 30% 8,100 सो 17,500 एंड 8,100 25,600 ना 25,600 एंड इन द लास्ट क्वार्टर 27,000 का 70% 18,900 प्लस। अब देखिए हमारा टोटल प्रोडक्शन कितना करना था और अब तक कितना हो गया और कितना करना पड़ेगा कितना सो विल हैव टू प्रोड्यूस 7,400 इसका मतलब आखिरी क्वार्टर में टोटल प्रोडक्शन कितना हुआ 26,300 इज इट 26,300 ये हो गया आपका क्वार्टरली प्रोडक्शन बजट। अरे हो गया सबका ओके देन व्हाट यू हैव टू फाइंड आउट इन विच क्वार्टर ऑफ द ईयर कंपनी एक्सपेक्टेड टू अचीव ब्रेक इवन पॉइंट। तो चलिए पहले ब्रेक इवन पॉइंट फाइंड आउट करना पड़ेगा। ब्रेक इवन पॉइंट मींस फिक्स कॉस्ट अपॉन कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। तो पहले कंट्रीब्यूशन आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। सो गिव द हेडिंग ब्रेक इवन पॉइंट। ब्रेक इवन पॉइंट इस बार स्पेसिफिकली पूछा आपको ब्रेक इवन पॉइंट सो गिव द प्रॉपर वर्किंग। राइट डाउन सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस पर यूनिट कितना 40 लेस वेरिएबल कॉस्ट वो डायरेक्टली दी आपको प्रॉब्लम में। स्टैंडर्ड कॉस्ट डिटेल्स फॉर वन यूनिट ऑफ प्रोडक्ट आर एज फॉलोज। वेरिएबल कॉस्ट इज 34.5 देयरफॉर कंट्रीब्यूशन पर यूनिट 5.5 then fixed overheads fixed overhead 2 hours 30 minutes at rupees 2 per hour based on a budgeted production volume of 110,000 direct labor hours for the year. See, 110,000 direct labor hours है and it is at rupees 2 per hour. कुल मिलाकर hours आपको दिए 110,000. So, 110,000 into rupees 2. 2,20,000. Data match होता नहीं यहाँ पर actually. क्योंकि उन्होंने जो दिया है फिक्स ओवरहेड 2 आवर्स 30 मिनट्स और हमारी प्रोडक्शन क्वांटिटी कितनी है 94,000 सो एक यूनिट के लिए जो है इट इज 2 आवर्स 30 मिनट्स
सो 94,000 यूनिट्स के लिए कितने आर्स हो गए? दैट गोज 2,35,000. और उनके बजट आर्स कितने थे यहाँ पर? 1,10,000 डायरेक्ट लेबर आर्स. सो विल गो बाय 1,10,000 आर्स ओनली. ठीक है, नंबर ऑफ यूनिट एंड पर यूनिट कितने आर्स से छोड़ो, कितना दिया प्रॉब्लम के अंदर? डायरेक्ट लेबर आर्स 1,10,000 एंड व्हाट इज द आर्ली रेट? इज रुपीज 2. सो 1,10,000 इंटू 2, 2,20,000. Fixed overheads 1,10,000 into 2, 2,20,000. Therefore, break even point 2,20,000 divided by 5.5, 40,000. तो बताइए 40,000 सेल्स हमारे कौन से क्वार्टर में कंप्लीट होगा? फर्स्ट क्वार्टर में 18,000, सेकेंड में 22, सो 18 प्लस 22, 40,000. मतलब बराबर सेकेंड क्वार्टर एंड में हमारा ब्रेक इवन पॉइंट अचीव होगा. सो राइट डाउन नोट, सिंस ब्रेक इवन पॉइंट इज 40,000, कॉमा 40,000 सेल्स क्वांटिटी, 40,000 सेल्स क्वांटिटी will be achieved in second quarter, will be achieved in second quarter. Got it? Clear as of now? So this is what your number second. Then number third I'm already कर चुके हैं. लेट्स कम टू नंबर फोर. पॉइंट नंबर फोर, इट्स मे 15 प्रॉब्लम फॉर 5 मार्क्स. क्या दिया देखिए. XYZ Limited is drawing a production plan for its two products, product XML and product YML, for the year 15-16. The company's policy is to maintain a closing stock of finished goods at 25% of the anticipated volume of sales for of the succeeding month. Kya hamara production schedule? The company's policy is to maintain a closing stock of finished goods at the 25% of the anticipated volume of sales of the succeeding month. सो अगले महीने का जो सेल्स है उसका 25% हमारे पास इसी महीने में चाहिए. इसी का मतलब है अगले महीने का 25% हम पिछले महीने ही प्रोड्यूस करेंगे. मतलब जिस महीने में जो सेल करना है उस महीने में सिर्फ 75% ऑफ द सेम मंथ एंड ऑफ दैट मंथ 25% इन द प्रीसीडिंग मंथ, पहले ही हो चुका है आपका. द फॉलोइंग आर द एस्टिमेटेड डेटा फॉर द टू प्रोडक्ट्स XML एंड YML. बजटेड प्रोडक्शन इन यूनिट्स 2,00,000 and 1,50,000. Direct material per unit rupees 220-280. Direct labor per unit 130-120. Direct manufacturing expenses 4,00,000 and 5,00,000. The estimated units to be sold in the first 4 months of the year 15-16 are as under. Estimated units to be sold in the first 4 months of the year 15-16 are as under. April, May, June, July. XML and YML sales quantity is given to you. XML 8,000, 10,000, 12,000, 16,000 and YML ke liye 6,000, 8,000, 9,000 and 14,000. Prepare production budget month wise and production cost budget for first quarter of the year. Okay. You have to prepare production budget month wise. तो इसमें आपको प्रोडक्शन बजट जो है वो दो प्रोडक्ट के लिए अलग अलग करना पड़ेगा. ठीक है, तो जैसे अभी हम लोग फोर क्वार्टर का करते थे एक प्रोडक्ट के लिए, वैसे यहाँ पर आपको फोर मंथ्स का करना है दो प्रोडक्ट के लिए. सो इम्पोर्टेंट लाइन जो इसके अंदर दी है ना आपको, वो सेकेंड लाइन ऑफ द प्रॉब्लम देखिए क्या है.
The company's policy is to maintain closing stock of finished goods at 25% of the anticipated volume of sales of the succeeding month. So, अगले महीने में जो सेल होना है, अगले महीने में जो सेल होना है, उस सेल्स का 25% हम इसी महीने में प्रोडक्शन करके रखेंगे. इसी का मतलब ये होता है कि जिस महीने में आपको जितना सेल करना है, उसका 25% पिछले महीने में होगा और 75% उसी महीने में होगा. Got it? So, बनाइए. दोनों प्रोडक्शन शेड्यूल को मिलाकर 5 मिनट आपके पास. डू इट ऑन योर ओन. अब आपको करते आना चाहिए. पहले सिर्फ XML का करना एंड देन YML का. दो शेड्यूल्स अलग अलग बनाना बस.
हो गया। देखिए यहाँ पर आपको कह रहा था प्रोडक्शन बजट मंथ वाइज एंड प्रोडक्शन कॉस्ट बजट फॉर फर्स्ट क्वार्टर ऑफ द ईयर, या मतलब प्रोडक्शन बजट जो आप बनाए दैट इज यू प्रिपेयर्ड फॉर फर्स्ट थ्री मंथ्स ओनली। क्या हुआ? डेट लगाई थी किस चीज की? आई मीन दिस शेड्यूल इज टू बी प्रिपेयर्ड फॉर थ्री मंथ्स और फोर मंथ्स। व्यू की बेट लगाने का सवाल है, उसमें दिया ही नीचे। कौन था वो साइंटिस्ट फोर मंथ्स वाला? अरे उसमें फोर्थ का आप कर ही नहीं सकते बॉस। फोर्थ मंथ का आपको प्रोडक्शन करने के लिए अगस्त की क्वांटिटी पता चाहिए, और ऐसा भी नहीं दिया कि आपका जो 2 लाख का सेल वो इवनली थ्रूआउट द मंथ है, थ्रूआउट द ईयर है, ऐसा भी नहीं है वो। प्रोडक्शन का आपको 3 महीने का करना पड़ेगा। मतलब आप वो ताकत भी रखते हैं जो क्वेश्चन इंस्टीट्यूट नहीं पूछ सकती, वो सॉल्व करने की आप ताकत रखते हो। कमाल है। सो हियर शर्त क्या की लगी थी? शर्त क्या की लगी थी? कैडबरी ना? हाँ, मेरा विषय नहीं याद रख। यस, सो प्लीज चेक योर प्रोडक्शन शेड्यूल फॉर XML। XML के लिए जो आएगा इट इज योर पर्टिकुलर एंड अप्रैल मई जून। सो इन दैट सेल्स फॉर 75% of the sales of current month and 25% of next month. So very first आपने लिखी होगी sales quantity. Sales quantity 8,000, 10,000 and 12,000. And then production in that A, 75% of current month sales quantity and 25% of next month sales quantity. तो जो schedule आपका बना होगा in that April में आपका आया होगा 6,000 plus नेक्स्ट मंथ का 2,500, इट इज 8,500। मई में आया होगा 7,500 प्लस जून का 25% 3,000, सो टोटल 10,500। एंड जून के लिए इट्स ओन 9,000 एंड जुलाई का 4,000 13,000। ठीक है, 13,000 ना। सो कुल मिलाकर कितना हो गया प्रोडक्शन? 32,000 टोटल प्रोडक्शन। देन सेम थिंग फॉर YML also। बताइए मुझको YML के लिए टोटल क्वांटिटी प्रोड्यूस कितनी आई? नहीं, मंथ वाइज अप्रैल के लिए कितना आया? 6,500 विच इज 6,000 का 75% 4,500 एंड नेक्स्ट मंथ 8,000 का 25% 2,000। फिर मई में कितना आया आपका? 8,250 दैट इज 8,000 का 75% 6,000 एंड नेक्स्ट मंथ 9,000 का 25% 2,250। एंड जून में 10,250। आई होप आपने प्रॉपरली किया होगा। देन यू हैव टू प्रिपेयर प्रोडक्शन कॉस्ट बजट फॉर फर्स्ट क्वार्टर ऑफ द ईयर। प्रोडक्शन कॉस्ट बजट इन दैट ये बनाया आपने प्रोडक्शन कॉस्ट बजट। सो राइट डाउन ड्यूरिंग प्रोडक्शन कॉस्ट बजट पर्टिकुलर्स XML YML। प्रोडक्शन कॉस्ट बजट XML पर्टिकुलर्स XML YML। एक्स एंड वाई दे देने का सिर्फ जाने दो। चलो तो फर्स्ट क्वार्टर है ना, सो राइट डाउन प्रोडक्शन क्वांटिटी। प्रोडक्शन क्वांटिटी कितनी है? 32,000 and 25,000। राइट डाउन डायरेक्ट मटेरियल
करो फिर आप 32,000 इंटू 220 32,000 into 220 How much? 70,40,000 70,40,000 and only 70,00,000 That is 280 into 25,000 na? Okay. Then direct labor 32,000 into 130 कितना 41,60,000 and 120 into 25,000 30,00,000 add manufacturing expenses कितना 2 products estimated data उसमें आपको दिया कितना है budgeted production 2,00,000 units और आपके direct manufacturing expenses 4,00,000 so it is a 4,00,000 for your 2,00,000 units so how much you produce in the first quarter कितने first quarter में 32,000 के लिए कितने आएंगे फिर 64,000 सिर्फ बिंदास गाड़ी चलती ध्यान रखो रे ऐसे मत करो 4,00,000 divided by 2,00,000 into 32,000 64,000 एंड वाई मेरे के लिए 5,01,533 कितना है फिर आपका प्रोडक्शन कॉस्ट फॉर XML प्रोडक्शन कॉस्ट फॉर XML मटेरियल लेबर एंड मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंसेस तीनों को ऐड कर 1,00,000 फॉर XML 1,00,000 And YML 1,83,333 कैसे बता नेक्स्ट नंबर 5 नंबर 5 जस्ट वेट ये हमारा फिक्स बजट एंड फ्लेक्सिबल बजट का क्वेश्चन है नंबर 5 जस्ट कीप इट इन द बेंच कम टू नंबर नंबर 7 रॉय नंबर 7